Showing English back button. English India OT keyboard hidden. दोस्तों आपने कई बार देखा होगा कि आपके मोबाइल के अंदर इस प्रकार से टॉकबैक का ऑप्शन ऑन हो जाता है, जिससे कि आप जो भी करते हैं उसकी जो वॉइस है वो यहाँ पे आपको सुनाई देती है कि आप क्या क्या कर रहे हैं, वो सब कुछ यहाँ पे आपको बोलकर बताती है। तो जैसे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं भी यहाँ पे जो भी कर रहा हूँ वो ऑटोमेटिक यहाँ पे बोलती जा रही है, जिससे कि दोस्तों हमें काफ़ी डिस्टर्ब होता है। और यहाँ पे साथ में दोस्तों यहाँ पे मैं बता लूँ कि आप जो भी करते हैं वहाँ पर आपको डबल टिक करना होता है, तब जाके ये ओपन होता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं। तो यदि दोस्तों आप इस ऑप्शन को बंद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करने से शेयर करना। और यदि आप इस प्रकार के और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे जो भी ओपन करना है उस पर डबल टिक करना है। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जाने के लिए दोस्तों यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। आप यदि इसको सर्च बार के अंदर ढूंढना चाहते हैं तो आप सर्च बार पे डबल टिक करके यहाँ पे ढूंढ भी सकते हैं। ढूंढने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे सेटिंग को सर्च कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मेरे जो मोबाइल की जो सेटिंग है वो मेरे सामने, तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे डबल टिक करके उसको ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं ये सेटिंग है, मैं इस पर डबल टिक कर लेता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन है यहाँ पे हमें लिखना है टॉक बैक। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मैं जो भी लिख रहा हूँ वही आपको यहाँ पे लिखना है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने टॉक बैक लिखा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं टॉक बैक का ऑप्शन मिल जाता है, हमें इस पर क्लिक करना है। और ये किसके अंदर आता है ये यदि आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर जाना है, उसके बाद एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाना है और उसके बाद टॉक बैक का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं इस पर डबल टिक करता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी का जो ऑप्शन दिया हुआ है इस पर आपको डबल टिक करना है, जिससे कि ये यहाँ पे बंद हो जाता है। वापस यदि आप इसको करना चाहते हो तो आप देख सकते हैं ये जो ऑप्शन है इस पर आपको डबल टिक करना है, जिस प्रकार से मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। उसके बाद आपको स्टॉप पे क्लिक करना है, इस पर भी डबल टिक करना है। इसके बाद दोस्तों ये ऑप्शन बंद हो जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इस ऑप्शन को बंद कर सकते हैं। अब अपने मोबाइल को आप बड़ी आसानी से यूज कर सकते हैं। थैंक यू।